अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप देख रहे हो फैबलेस सर्विस। दोस्तों ये फैबलेस सर्विस के पास ये हाम का इलेक्ट्रिक वॉशिंग मशीन आया हुआ है। इसमें स्पिन का प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है स्पिन में। अभी ये आवाज़ आप सुन भी सकते हो किस तरीके से आवाज़ आ रहा है स्पिन से, ये आप थोड़ा नोट कीजिए, ठीक है ना। इस आवाज़ को हम किस तरीके से रिपेयर करते हैं, बहुत सिंपल सी ये आवाज़ है। इसमें कोई मोटर का प्रॉब्लम नहीं है या किसी चीज़ का कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम इसका चेक कर चुके हैं। रुमान का भी कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, सॉरी रुमान यानी बैरिंग का कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। मोटर का यानी प्रॉब्लम इसमें नहीं है। तो और क्या प्रॉब्लम हो सकता है, आप इस वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है। पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे हम देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, हमें हेल्प देनी है आपने, ठीक है दोस्तों, हेल्प करनी है आपने हमारी। यहाँ पे आप देख रहे हो दोस्तों, एक बोल्ट यहाँ पे इसका खुला हुआ है स्पिन का, वो आप देख रहे हो बोल्ट। ये क्या है कि थोड़ा जब लूज़ रहता है ना, तो जब ये वाइब्रेट करता है, ये चलता है, तो फिर ये क्या करता है वाइब्रेट। आप ये देख भी सकते हो किस तरीके से बोल्ट इसका गिरा हुआ था और जो नट है वो गिरा हुआ था और बोल्ट जो है वो लूज़ हो गया, जिससे ये बहुत ज़्यादा आवाज़ दे रहा था। हमने इसे बिल्कुल जो है टाइट कर देना है, ठीक है। ये आप खुद एट होम पे भी कर सकते हो। दूसरी भी एक रीज़न रहता है इस ऐसा आवाज़ आने का, जब इसका जो अंदर रहता है ना जुल्बा, ठीक है ना, जुल्बा एक रहता है रबड़ की तरह का, जिस जो पानी नहीं आने देता मोटर की तरफ। तो उसमें जब बहुत ज़्यादा जिंगाल आ जाता है तो क्या होता है कि वो पकड़ के रखता है स्पिन को, तो वो भी वाइब्रेट करता है, उससे भी आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है। तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, वहाँ पे आप ग्रीस आप ले लो, ठीक है ना। ग्रीस होता है ना जो लगाने का, तो वो आप ले लो। ग्रीस लेके आप थोड़ा सा नीचे अपना ऐसे बंद करके इलेक्ट्रिक से बाहर निकाल के आप जो है ग्रीस भी से दे सकते हो। हम आगे आपको बता देंगे कि इसका जुल्फा कहाँ पे होता है और ग्रीस आपने किस तरह कैसे देनी है, ठीक है। तो ये वीडियो आपने लास्ट से देखी। देखो ये हल हमने मुकम्मल कर लिया, जो इसमें प्रॉब्लम था वो हमने जो है ठीक कर दिया बिल्कुल। अभी आप आवाज़ भी देख रहे हो कि नहीं आ रहा बिल्कुल, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देखो, ये थोड़ी सी आपने ले लेनी ग्रीस, और इसके अंदर एक जुल्बा रहता है यहाँ पे, ये आप देख रहे हो, ये इस जगह पे जहाँ पर स्पिन लगा रहता है, पकड़ के रखता है स्पिन को ताकि नीचे पानी ना आए, ठीक है। तो यहाँ पे अपने ग्रीस थोड़ा सा दे देना है ताकि ये आवाज़ ना करे। तो यहाँ पर भी बाज़ औक़ात आवाज़ रहता है, ठीक है दोस्तों। अच्छे तरीके से ग्रीस लगा के फिर आपने इसे बंद कर देना है। यहीं तक थी दोस्तों वीडियो, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो, तब तक हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह।